أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول والآخر كان قبله والآخر بالآخر يكون بعده الذي قصرت رؤيته أبصار الناظرين وعجزت نعته أوهام الواسفين الذي ابتدع بقدرته الخلق ابتداء واخترعهم على مشيئته ابتراء ثم سلك بهم طريق إرادته وبعثهم على سبيل محبته والصلاة والسلام على الأول العدد وصاحب الأبد أسرته خير الأسر وإترته خير الإتر وشجرته خير الشجر نبتت في هرم بسقت في كرم سيدنا ومولانا بالقاسم المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الحق الجديد وطلق الرشيد وغرة الحميد بقية الله في الأرض وحجة الله على الخلق شريك القرآن صاحب الأسر والزمان جل الله تعالى واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاسب حقوقهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صلوات इंसान पर रोशन होता चला जाता है कि बंदा
صفات لیے ہوئے تمام تر اختیارات رکھتے ہوئے. دیکھیے بے اختیاری میں آپے سے باہر ہونا اور ہے, اختیارات رکھتے ہوئے ضبط کرنا اور. علی کا کمال یہ ہے کہ علی نے اختیارات رکھتے ہوئے ضبط کیا ہے, اور یہ ضبط, یہ تحمل, یہ بردباری, یہ الوہی صفت ہے. حالانکہ بردباری اللہ کے لیے نہیں کہی جا سکتی, اسی لیے معصوم کے لیے تحمل نہیں کہا جاتا, حلم کہا جاتا ہے. اس لیے کہ علم پروردگار کی صفت ہے, دیکھ رہا ہے, سب کو دیکھ رہا ہے, اچھوں کو بھی دیکھ رہا ہے, بروں کو بھی دیکھ رہا ہے. جلدی نہیں کرتا, پکڑ میں جلدی نہیں کرتا, گرفت میں جلدی نہیں کرتا. خدا ہے لیکن علم کا یہ عالم ہے, اور یہ الہی صفت اگر بندے میں آ جائے تو وہی علی ہے. دیکھیے ملک الموت درمیان میں ہے تو بات ذرا سا سمجھانا مشکل ہو جائے گی, لیکن قضا کا امر کر کے امر کو واپس لے لینا, قضا کا امر کر کے امر کو واپس لے لینا, یہ شان الہی ہے. دشمن کے سینے میں چڑھ کے اتر آنا شان علی ہے. دونوں میں کوئی فرق نظر آیا؟ فرق کیا ہے؟ دیکھیے فرق صرف اتنا ہے کہ یہاں آپ کو مادہ نظر آ رہا, ماں نظر کچھ نہیں آ رہا, ورنہ دونوں میں فرق کوئی نہیں ہے. وہ شان الہی ہے, یہ شان علی ہے. تلوار اس کے گلے پر رکھ چکے ہیں اور پھر اتر آئے, مہلت دے دی, اور یہ تو تھوڑی دیر کے بعد قتل کیا. نہیں, ایک وہ بھی ہے تاریخ میں جسے چھوڑ دیا, اور یہ کہہ کے چھوڑ دیا میں دیکھ رہا ہوں کہ تیری نسلیں حکومت کریں گی, تیرے بیٹے حکومت کریں گے, تو چھوڑ کیوں دیا؟ جب جانتے ہو کہ اس کے بیٹے حکومت کریں گے اور تمہاری نسل سے دشمنی کریں گے تو چھوڑ کیوں دیا؟ کہا فضیلت کا حسن مزاحمت میں کھلتا ہے. کیسے عرض کروں, جیسے جیسے مزاحمت بڑھتی جاتی ہے کمال کھلتا جاتا. دیکھیے دوستی میں ہنر نہیں کھلتے, ہنر کھلتے ہی دشمنی میں. علی کا کمال یہ ہے کہ کائنات مل کر بھی دشمنی کر لے, جتنی دشمنی بڑھے گی اتنی فضیلت کھلے گی. اور 1400 سال میں ہوا کیا ہے, جیسے جیسے دشمنی بڑھتی گئی فضائل علی کھلتے گئے. فضائل علی نہیں کھل رہے, حیات علی کے برات کھل رہے. علی سمجھ میں آ رہے, علی سمجھ میں آ رہے. شاید خالی دوستی ہوتی تو اتنے سمجھ میں نہ آتے, خالی محبت کی منزل پر اتنی علی کی معرفت نہ ہوتی. دشمن بڑھتے گئے علی سمجھ میں آتے گئے, اس لیے کہ دشمن کو بندہ کہاں برداشت کرتا. آپ کے سامنے آپ کا دشمن آ جائے اور آپ کو اپنے دشمن پر اختیار مل جائے تو آپ لمحے بھر کے لیے برداشت نہیں کریں گے, جبکہ یہ طے ہو کہ وہ آپ کا دشمن ہے. علی وہ ہے جو دشمنوں کو چھوڑ دیتے. اپنے دشمن کی پکڑ علی نے کبھی نہیں کی. تاریخ میں یہ علی کا کمال ہے کہ علی نے اپنے دشمن کی پکڑ کبھی کی ہی نہیں. یا خدا کے دشمن کی پکڑ کرتے ہیں یا محمد کے دشمن کی پکڑ کرتے ہیں, اور یہ علی اس منزل پر ہے کہ جہاں دیکھیے خدا کا علم ہے کہ خدا نے اپنے دشمنوں کو جھوٹے دعوے کرنے والا جھوٹے خدا فرعون نمرود ایک مہلت ہے, جاؤ یہ جو مہلت دے دے یہ الہی شان ہے. بندہ ہو کر میں آگے بڑھ جاؤں گا, بندہ ہو کر جو مہلت دے تو الہی شان ہے. اور اب میں کیا کروں کہ مقام مصائب پر ہے لیکن میں فضائل میں جملہ کہہ رہا ہوں. ارے علی کے حلم کو کیا کوئی سمجھے گا؟ یہ حلم تو علی کی بیٹی میں اتنا ہے کہ یہ جملہ کہہ دیا یزید یہ سلطنت نہیں ہے مہلت ہے. تو یہ بتایا نہیں ہے, مہلت دی ہے. جب علی کی بیٹی اتنی مہلت دے دے تو بتایا زینب نے کہ ہمارا تحمل کیا, اختیار تو ہے, اس اختیار پہ کیا گفتگو کرے. تو علی کا عالم کیا ہو, جہاں دشمنوں کے لیے یہ رویہ
रवैया हो, वहां पर लगाने खुदा के लिए, खल्क खुदा के लिए। कभी मैंने कहा था कि पैगंबर की एक हदीस बड़ी अजीब है, अली उम्मत पर खल्क खुदा पर ऐसे रहीम है जैसे मां और बाप, अली ऐसे शफीक हैं जैसे मां और बाप। न खाली मां कहा, न खाली बाप कहा, मां की मोहब्बत, बाप की शफकत एक अली की सीरत में, बंदगान खुदा के लिए। और जैसे जैसे बंदगान खुदा पर तराहुम देखते जाइएगा आपको नजर आता जाएगा वो कि जो एक तरफ नबी का नायक है और नबी शारे है, शरीयत रखता, और शरीयत हमेशा जाहिर पर फैसला करती है। देखिए कयामत तक जब तक शरीयत है, शरीयत जाहिर पर फैसला करेगी। एक बहुत नाजुक सा मोड़ है जो अपने सुनने वालों के अजान आलिया में महफूज करवाना है। शरीयत जाहिर पर फैसला करेगी, एक फैसला बातिन पर भी होता है। मिसाल के तौर पर अदालत है, इस्लामी अदालत, इस्लामी अदालत में एक मुकदमा पेश हुआ, इल्जाम लगाया गया, कोई भी इल्जाम है, फरीकैन मौजूद है, एक तरफ से एक फरीक ने कहा इसने ये किया, ये जुल्म किया, दूसरे फरीक से कहा गया गवाह पेश किए जाए। जज अगर अपने इल्म से ये जानता भी हो कि ये बेगुनाह है तो जज कुछ नहीं कर सकता। इस्लामी अदालत में जज कुछ नहीं कर सकता, इसलिए कि शरीयत गवाहों की पाबंद है। जरा सा इसको समझ लीजिएगा, मुझे आगे जाना है। शरीयत गवाहों की पाबंद है, यानी अगर जज अपने इल्म को इस्तेमाल करना चाहे जाती तौर पर तो नहीं कर सकता, कयामत तक नहीं कर सकता, इसलिए कि अल्लाह ने शरीयत के हर हुक्म में फैसला जाहिर पे रखा है और जाहिर में गवाहियां आ चुकी है। हां, जज को इतना हक दिया गया है कि वो अदल करते हुए कोई ऐसा तरीका इख्तियार करे कि झूठ बोलने वाले का झूठ खुल जाए, झूठ बोलने वाला खुद इकरार कर ले कि मैंने गलत इल्जाम लगाया है और बेगुनाह बच जाए, ये तो कर सकता है। तो शरीयत का हर फैसला जाहिर पर। और दूसरी बात ये कि आज जदीद अदलिया की जबान में एक इस्तेला आई है, सो मोटो नोटिस, आप क्या हो सकता है हिंदुस्तान में, मैं नहीं कह सकता, पाकिस्तान में तो अभी बहुत आम रहा, सो मोटो नोटिस। सो मोटो नोटिस का मतलब यह है कि जज माशरे में होने वाली बदनवानी पर खुद से मुकदमा ले ले, हालांकि जज की यह जिम्मेदारी नहीं है, अदलिया की यह जिम्मेदारी नहीं है कि वो सो मोटो नोटिस ले, यानी वो कहीं पर होता हुआ जुर्म देखे, जब तक उसके पास मुकदमा न लाया जाए वो खुद से मुकदमे को ले ले और फरीकैन को अदालत में तलब कर ले। ये इख्तियार इस्लामी अदालत में नहीं रखा गया, उसकी वजह यह है कि शरीयत का फैसला जाहिर पर है और जब तक फरीक मुकदमा नहीं करेगा जिस पर जुल्म हुआ है, जिसकी हक तलबी हुई है, उस वक्त तक उसका बदला नहीं होगा, यह है शरीयत। लेकिन इसी के मुकाबले में एक ऐसा मौका भी है जहां कुरान ने सो मोटो नोटिस दिखाया। अब आप कहेंगे ये तो बड़ी अजीब बात हो गई कि कुरान मजीद में सो मोटो नोटिस मौजूद है। हाँ, कुरान में सो मोटो नोटिस मौजूद है और एक ऐसे मरहले पर है कि जहां बिल्कुल हैरत होती है कि ये क्या है। जाइए सूरह मुबारक कहफ कलाम मजीद का 18वां सूरह और उसकी वो मंजिल है 80 के करीब की आयत है कि जहां खिज्र और मूसा का वाकया बयान हो रहा है। हजरत खिज्र के तीन फैसले किए, ये तीनों फैसले सो मोटो नोटिस है। इसलिए सो मोटो नोटिस है कि उनके ऊपर जो हजरत खिज्र ने अपनी मर्जी से एक फैसला बजा है, अपनी मर्जी से एक फैसला किया है, शारे की मौजूदगी में किया। शारे कौन है? मूसा। शरीयत है मूसा की, खिज्र के पास शरीयत नहीं है। मूसा फैसला करेंगे तो जब तक फरीकैन मुकदमा ना करे नहीं कर सकते। खिज्र फैसला कर रहे हैं खुद से और उसको कुरान वजाहत से बयान कर रहा कि खुद पहुंच गए। इसीलिए खिज्र के फैसले पर शारे ने एतराज कर दिया, इसलिए
इसलिए कि शारे को मालूम है कि फरीकैन ने मुकदमा नहीं किया। एक बहुत गुजलक किस्म की बहस मैंने आपके सामने छेड़ दी है, लेकिन अभी खुलेगी तो आप उसको देखेंगे, बहुत आसान है, इतनी मुश्किल नहीं है। खिज्र शारे नहीं है। अब सवाल यह पैदा होता है कि खिज्र क्या है, जरा सा इस मसले को हल कर लीजिए। खुद खिज्र की इस्लाम में कुरान में क्या हैसियत है, इसमें उलमा के अहवाल। हमारा उलमा का एक तबका आलम इस्लाम का वो है जो ये कहता है कि खिज्र नबी नहीं है, लेकिन अजमत यहां नबी के बराबर है। अजमत नबी के बराबर है इसलिए शारे के मुकाबले आए और शारे की मौजूदगी में खुद फैसला किया। दूसरा उलमा का तबका आलम इस्लाम का ये कहता है कि खिज्र नबी है, लेकिन यह कौल इसलिए कमजोर हो जाता है कि नबी अगर है तो नबी मूसा भी है, और दो नबी की मौजूदगी में वो नबी अफजल हो जाएगा जिसके पास शरीयत है। खुद ब खुद अफजल होने की सूरत में खिज्र को मूसा का पाबंद होना पड़ेगा, लेकिन यहां बात उल्टी है, मूसा खिज्र के पाबंद है। तो अब तीसरा कौल ला मुहाला कबूल करना पड़ेगा, और वह तीसरा कौल उलमा का यह है कि खिज्र है वली, नबी नहीं है, खिज्र वली है, और वली होता है अफजल नबी से। अब आप कहेंगे ये तो कमाल हैदर कह रहे, कमाल हैदर नहीं कह रहे, आयत बता रही है कि नबी पाबंद खिज्र है, नबी ताबे खिज्र है, नबी जिस ओहदे पे ताबे हो जाए वो ओहदा उससे अफजल होगा। तो खिज्र को वली माना है तो विलायत साहिब शरीयत से अफजल हो जाएगी। मूसा शरा के नुमाइंदे है, खिज्र विलायत के नुमाइंदे हैं। और यही रुक कर एक बात को बिल्कुल साफ कर दूं कि शरीयत का पाबंद जाहिर पर फैसला करता है, शरीयत का पाबंद जाहिर पर फैसला करता है, लेकिन खिज्र ने फैसला करके बताया कि वली जाहिर का मोहताज नहीं है, वली बातिन पर फैसला करेगा। तो अब वली ने बातिन पर फैसला किया, शारे ने एतराज कर दिया, शारे ने कहा ये क्या किया, क्या आपने उस गांव के उस शहर के रहने वालों के बाहर दीवार बना दी जिस शहर ने आपको खाना नहीं दिया, जिस शहर ने आपके साथ जुल्म किया, आप उस शहर वालों के बाहर इस शहर से निकले तो दीवार बना दी। तो हजरत खिज्र ने जवाब दिया अम्मल जिदार फकाना लेहुला भाई ने यतीम आइन फिल मदीना, तुम शहर को देख रहे हो, मैं दीवार को देख रहा हूं, तुम्हारी निगाह में शहर वाले हैं, मेरी निगाह में दीवार है, वो दीवार तो यतीमों की है, यतीम बच्चों की है, तुमने शहर वालों को देखा है, मैंने उन बच्चों को देखा है जिनका माल उस दीवार के नीचे है, वह काना अबू हुमा सालेह, और उन दोनों का बाप साले था। यानी खिज्र ने इस वक्त जो फैसला किया है वो छुपी हुई चीज पर किया है जो नबी के सामने नहीं थी। शारे जाहिर पर फैसला करता है, वली बातिन पर फैसला करता है, कयामत तक ये उसूल बाकी रहेगा। इसीलिए अल्लाह ने जब तक शरीयत को बाकी रखा, इस हक को मुअत्तल रखा, अब कयामत तक जाहिर पर फैसला होगा, जब तक कि आखिरी वली नहीं आ जाता, तो आएगा तो बातिन में फैसला। मिसाल भी अली की हयात में रखी है कि शारे का नुमाइंदा अदलिया में बैठा हुआ, चाहे खुद शारे का वसी हो, वो ऐसी जिराह कर ले कि जो फरीकैन आए हैं वो खुद मामले को उगल दे। वो कैसे हो सकता है, दो औरतें लड़ रही हैं और दोनों औरतें इस बात की दावेदार हैं कि बेटा मेरा है, बेटा मेरा है। गवाही क्या है, दावा है, या तो गवाही पेश हो जाए तो जाहिर में फैसला हो, लेकिन गवाहियां हैं नहीं। तो अब यहां पर जाहिर में फैसला हो सकता था, तवज्जो कीजिएगा, गवाहियां आ जाती तो जाहिर में फैसला हो सकता था। गवाही किसकी होती, ज्यादा से ज्यादा दाई की होती, इससे ज्यादा गवाही कोई नहीं हो सकती।
लेकिन फैसला या शीर के वजन पर होती, अली का एक फैसला शीर के वजन पर भी है, जहां एक दो औरतें इस बात की दावेदार है कि बेटी उसकी है बेटा मेरा है, तो अली ने वहां पर फैसला किया कि शीर का वजन कर लो, जिसका शीर दुगने वजन का है उसका बेटा है, जिसका शीर इकहरे वजन का है उस दो के मुकाबले में उसकी बेटी है, इसलिए कि अल्लाह ने बेटी का हक बेटे से निस्फ रखा है। ये अली का जीवो गरीब फैसला, देखिए शीर बातिन में है, विरासत जाहिर में है, अली ने जाहिर और बातिन को मिलाया है, शीर बातिन में है, विरासत जाहिर में, अली ने विरासत से दलील उठाई, शीर पे दलील कायम की और जाहिर और बातिन को मिला दिया, लेकिन यहां शीर से फैसला नहीं कर रहे अली, यहां फैसले के लिए अली ने गवाहियां भी तलब नहीं की, जाहिर से फैसला नहीं किया, अली ने ऐसा तरीका इख्तियार किया कि चिरा इस अंदाज में की कि खुद फरीकैन में से कोई उगलने के हक क्या है, सच्चाई क्या है, अली बातिन को अपने इल्म से जानते हैं, अली को मालूम है किसका बेटा है, लेकिन जबान से अली नहीं कह रहे कि किसका बेटा है, अली ने तरीका ऐसा इख्तियार किया कि किसी तरह से खोल जाए ताकि देखने वाले देखे कि बातिन की बात को जाहिर में कैसे लाया जाता है, ये अली का हक था, इसलिए कि अली खाली शारे के नुमाइंदे नहीं है, अल्लाह के वली भी है, अली खाली शारे के वसी नहीं है, अल्लाह के वली भी है। और ऐसे मौके पर एक मरतबा का तुम कबूल कर लो जुमला क्या कहा अली ने, कि तुम दोनों में से जिसका बेटा नहीं है वो कबूल कर ले कि वो झूठ बोल रही है, ये नहीं कहा कि जिसका बेटा है वो बता दे, जिसका बेटा नहीं है वो कबूल कर ले कि वो झूठ बोल रही है, वरना मैं ऐसा फैसला करूंगा कि तारीख में किसी ने न किया होगा, जब किसी ने कबूल न किया और दोनों अपनी बात पर मुसर रही, अबू तालिब के बेटे ने कंबर से कहा कंबर तलवार लाओ, जुल्फिकार जाहिर है इल्मे अली बातें है, जुल्फिकार जाहिर है इल्मे अली बातें है, जाहिर को बातिन से जोड़ा, कंबर तलवार लाओ, जिसके कलेजे में ममता थी उसने आवाज दी, मौला तलवार का क्या करोगे, क्या जब तुम मान नहीं रही हो दोनों तो आधा आधा करके आधा तुम्हें दे देंगे, आधा तुम्हें दे देंगे, तो क्या अली ऐसा कर रहे थे, नहीं पहचाना जाता, हालांकि वो हक था।
भाई इसीलिए तो नहीं उठाई, हो गया जवाब, इसीलिए नहीं उठाई, किसी के पास रहे सलामत तो रहे। अली ने इस्लाम को कैसे बताऊं, देखिए 10 साल छोटा है इस्लाम अली से, इस्लाम अली से 10 साल छोटा। दूसरा सबसे अहम बात यही है, दूसरा जुमला भी कह सकता हूं, अगर खुदा करे लोग पहुंच जाए, इस्लाम भी अली से 10 साल छोटा है, कुरान भी अली से 10 साल छोटा है, कुरान भी अली के 10 साल बाद आया है, इस्लाम भी अली के 10 साल बाद आया। अगर अगर ये ना कहो कि अली ने गोद में पाला, तो ये तो कह सकते हो कि छोटे भाई की तरह प्यारा है, छोटे भाई की तरह प्यारा है। जो अली उम्मत से इतनी मोहब्बत करता हो, बंदगाने खुदा पे इतना शफीक हो, वो इस्लाम के लिए कितना शफीक होगा। और अगर नहीं पालना समझ में आ रहा, तो फिर बात बिल्कुल साफ कर दे, इस्लाम भी उसी की गोद का पला हुआ है जिसकी गोद के अली पले हुए हैं। इस्लाम भी उसी की आगोश में पला है जिसकी आगोश में अली पले हैं। और पालने वाले से पूछो कि किफालत क्या होती है, कभी किसी के सर पे हाथ रखा हो तो समझ में आए कि पालना क्या होता है। शरीयत शरीयत शरीयत, अब्दुल हुसैन साहब तशरीफ फरमाए, अल्लामा रशीद तुरावी मरहूम अल्लाह मकामों के बड़े मद्दा है, मुझे इस वक्त उनका एक जुमला याद आ गया, उन्होंने पटेल पार्क कराची की तकरीर में एक अजीब जुमला कहा था, हदीस रसूल है समान है आते रसूल किस तरह लिखी जाए के उन्वान पर, और वो जुमला बड़ा अजीब है, अब वो जितना जुमला है उतना ही मैं अर्ज कर रहा हूं। शरीयत शरीयत, उन्होंने कहा खुर्री शरीयत से क्या होगा, खुर्री शरीयत से क्या होगा, शरीयत को समझो विलायत के साथ, शरीयत जाहिर है, विलायत बातिन है, खिज्र के वाकये को इसलिए रखा, ठीक शरीयत तो फिर शरीयत की बात करो, क्या कहती है शरीयत, शरीयत कहती है किसका जिक्र किया, नबी पूछ रहा है, शारे पूछ रहा है, क्या किया आपने, ये वो किसको देख रहा, शहर वालों को, और वली किसको देख रहा है, दीवार के नीचे जो खजाना है वो किसका है, दो यतीमों का जिनका बाप साले है, नीकोकार है, और उनका खजाना उसके नीचे है। वह अरादा रब्बुकाई यब्लुगहुमा अशद्दुहुमा, और अल्लाह ने ये इरादा किया तेरे परवरदिगार ने कि जब वो जवान हो जाए तो फिर वो खजाना निकाला जाए, रहमतम मिन रब्बिक, ये तेरे परवरदिगार की रहमत है, ये रहमत है, शरीयत रहमत नहीं है, विलायत रहमत है, कुरान है, मैं जिम्मेदार नहीं हूं, शरीयत रहमत नहीं है, विलायत रहमत है, ये तेरे परवरदिगार की रहमत है कि फैसला जाहिर पर नहीं हुआ, यतीमों की सरपरस्ती हुई, यतीमों के लिए रहम खाया गया, और उसके बाद हजरत खिजर ने हजरत मूसा से कहा मा फअलतुहु अन अम्री, ये मैंने अपनी मर्जी से नहीं किया, ये काम मैंने अपनी मर्जी से नहीं किया, वली ने बताया कि शारे को इख्तियार दिया कि जाहिर पर फैसला करो, बार बार अल्लाह मदाखलत नहीं करेगा, शरीयत में अल्लाह बार बार मदाखलत नहीं करेगा, दौड़ दौड़ के नहीं जा सकते, अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, शरीयत तुम्हें दे दी, जाहिर पर फैसला करो, विलायत गवाहों की मोहताज नहीं है, विलायत को सिस्टम नहीं दिया जाता, विलायत पर आयास वहां से हुक्म लेती है, खुदा अब क्या करूं, मूसा दौड़ दौड़ के जाते हैं दूर पे, खुदा अब क्या करूं,
लेकिन वली के लिए ये हाथ रखा, पूछने नहीं जा रहा तो क्या वही आ रही है? भाई सारे पूछने जा रहा है तूर के ऊपर, वली पूछने नहीं जा रहा तो क्या वली पर वही आ रही है? नहीं, यही तो बात है, सारे पे वही आ रही है मगर पूछने जा रहा, वली पे वही नहीं आ रही मगर पूछने नहीं जा रहा। तो कैसे पता चले कि यहां पर वली को हुक्म कहां से मिल रहा है? लोग भूल गए, सारे को अपने हुक्म का पागल बनाया, वली को इतनी अकल दी के जो तू कह देगा वही मेरा हुक्म। किस मजहब का यतीम?
बस अल्लाह ने ये कहा यतीम की परवरिश, और यतीम की परवरिश पर, अच्छा इस यतीम में दो तरह के लोग शामिल हैं, ये दर्ज कर दूं, बहुत काम की बात है। वो यतीम जो बाप से यतीम है, वो यतीम जो नजरिए से यतीम है। आप कहेंगे नजरिए से यतीम? जी हाँ, हजरत इमाम मूसा बिन जाफर सलावतुल्लाह, दलीलों से यतीम, इस्तदलाल से यतीम, आपके इमाम की हदीस है, और जिसे हमारे उलमा ने खुद सैयद शुहदा से भी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, दोनों मासूमीन की हदीस है, तवातुर के साथ है, और हमारे यहाँ तो इस सिलसिले में बहुत ज्यादा हदीसें पाई जाती हैं, अलग इस्लाम में भी बहुत काफी वाफे हदीसें मौजूद है, अभी मैं दो चार अर्ज़ करूंगा आपसे। इमाम ने फरमाया जब मैदान महशर में हिसाब किताब हो चुका होगा तो आवाज आएगी हाकिम की, कहाँ है वो जिन्होंने यतीमान आले मोहम्मद की किफालत की है, तवज्जो कीजिएगा, कहाँ है वो जिन्होंने यतीमान आले मोहम्मद की किफालत की है। तो गुरोह दर गुरोह कुछ लोग मैदान हश्र में दाखिल होंगे। बुरा ना मानिए तो एक बात पूछूं, जुमला क्या कह रहा है रिवायत का, जब हिसाब किताब हो चुका होगा तो गुरोह दर गुरोह इस सवाल पर कुछ लोग मैदान हश्र में दाखिल होंगे, इसके मानी जब हिसाब किताब हो रहा था ये वहां नहीं थे, ये उस हिसाब किताब में शरीक नहीं थे, जब नहीं थे तो फिर इनसे नहीं पूछा गया, ये इनसे अल्लाह ने कुछ नहीं पूछा, इमाम से पूछा ये कौन होंगे, कदम ये आएंगे तो इनकी अजमत पे अंबिया गबता करेंगे, अंबिया रश करेंगे, औलिया मलाइका कहेंगे ये कौन है, तो हातिब निदा देगा ये वो है जिन्होंने यतीमान आले मोहम्मद की परवरिश की। तो रावी ने कहा यतीमान आले मोहम्मद से क्या मुराद है, कहा हमारी नस्लों में, तवज्जो, हमारी नस्लों में कयामत तक आने वाली वो औलादे जो इल्म और इस्तदलाल से महरूम हो दुनिया की वजह से या गुर्बत की वजह से या हालात की वजह से, और कोई उन्हें इल्म देकर अली की मोहब्बत पर बाकी रखे, इस्तदलाल दलीलें सिखाकर अली की मोहब्बत मजहब हक्का पर बाकी रखे, ये यतीमान आले मोहम्मद की किफालत करने वाले हैं। और कहां से इस हदीस की तफसील और दलील में बात लाऊं कि यतीमान आले मोहम्मद की किफालत यानी पुश्तों से जितने हजार बरस गुजर जाएं आले मोहम्मद की नस्ल में आने वाले वो मोमिनीन के बच्चे, उन लोगों के बच्चे के जो हालात की वजह से, दुश्मनी की वजह से, गुर्बत की वजह से, इफलास की वजह से, परेशानियों की वजह से इल्म हासिल न कर सके और उनको मजहबे हक्का पर कायम रहने के लिए दलीलें मुहैया की जाए, तो जब इल्म हासिल न कर पाएंगे तो दलील किसी कॉलेज में नहीं मिलेगी, किसी क्लास में नहीं मिलेगी, किसी यूनिवर्सिटी में नहीं मिलेगी, तो फिर वो जगह तो दिखाओ कि जहां दलीलें मिल रही है, खुदा की कसम मजलिस हुसैन खत्म कर दी जाए तो यतीमान आले मोहम्मद की किफालत खत्म हो जाए। के लिए भी इमाम की हदीस कयामत तक के लिए यतीमान आले मोहम्मद की किफालत बुलाया जाएगा, अंबिया यतीम की किफालत, ये हो गई ज़हनी किफालत, और अब ज़ाहिरी और मादी किफालत होगी, सुन लीजिए, वापस जाऊंगा जहां से तकरीर हो रही है, ज़ाहिरी और मादी किफालत। सीरतुल नबी में शिबली नुमानी ने इस हदीस को लिखा है, उसके अलावा आलम इस्लाम क्या हदीसों की किताबों में यतीमों वाला चैप्टर देख लीजिएगा, उसमें आपको यह हदीस मिल जाएगी, जिसने यतीम को पाला उसने खुदा पे एहसान किया, जिसने यतीम को पाला उसने खुदा पे एहसान किया। आगे सुनिए,
जिसने यतीम के सर पर एक मर्तबा शफ़क़त से हाथ फेरा तो उसके हाथ के नीचे जितने बाल यतीम के सर के आए उतनी तादाद में जन्नत में घर अल्लाह अता करे। शफ़क़त से एक बार हाथ फेरने से जितने बाल हाथ के नीचे आए उतनी तादाद में अल्लाह खुल्द में घर देगा। किसी हदीस में ये बहस तो नहीं है कि पलने वाला कौन है, पालने वाला कौन है। मुझ जैसे गुनहगार आम इंसानों जैसे लोगों के बच्चे जिनके बारे में ये भी नहीं पता कि इनका नामो नसब क्या है, लेकिन अगर यतीम है और परवरिश कर ली तो खुदा जन्नत में इतने घर देगा। हम क्या कलमे की बहस कर रहे हो? जुमला सुनो, कलमे की क्या बहस है? जन्नत की बात करो। ये तो तय है ना कि महबूब इलाही यतीम था। तुम्हें तो एक घर मुश्किल से मिलेगा। अबू तालिब के पास इतने घर है कि पास दे रहे हो। जन्नत कमाई जा रही है
विरासत में आई है। अब क्या करूं, तकरीर वली पे रुकी थी, तो जाओ इस्लामी अहकाम में वली का हक देखो। वली बाप है तो बाप वली, दादा है तो दादा वली, परदादा है तो परदादा वली, जो जितना करीब है वो उतना वली। और ये भी एक मसला है कि वली अगर कई हो तो जिसका हक जिस चीज पे ज्यादा होगा, बात वहां से शुरू होगी। औलाद बेटे की है तो उसके लिए बाप भी वली, दादा भी वली, परदादा भी वली, तीनों जिंदा, लेकिन फैसला बेटा करेगा, वो करीब का वली है। लेकिन अगर ऊपर से कोई चीज आ रही है जैसे विरासत है, तो उसमें बेटा फैसला नहीं कर सकता, परदादा जिंदा है तो वो करेगा, दादा जिंदा है तो वो करेगा। हसनैन शहजादे हैं, अली को विरासत में मिली है, अबू तालिब ने कमाई है, और जिसको चाहिए वो हसनैन के पास ना आए, अली के पास ना जाए, पहले अबू तालिब के पास ला करो। अबू तालिब से जन्नत लो, अबू तालिब से जन्नत लो। और कल मेरा कोई नौजवान दोस्त कह रहा था कि कहीं बहस हो रही थी कि माज अल्लाह काफिर थे, तो वो मैंने जुमला तो वहीं कह दिया था खड़े खड़े, लेकिन आप सबके लिए इसलिए सुना दूं कि सबके काम आएगा। छोड़ो इस बात को, काफिर ने पाला है, रुक कर कह रहा हूं वापस जाऊंगा। सरपरस्त तो है ना, कफील तो है ना, पाला कलमा पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, ये बताओ कलमा कब आया था? रसूल 40 के हुए तब आया ना, रसूल 40 के हुए तब इस्लाम आया, रसूल 40 के हुए तब कुरान आया। तो रसूल ने दूध तो शीरखानी में पिया था, तो इस्लाम तो आया नहीं था, हलीमा कौन सा कलमा पढ़े हुए थी? हलीमा सादिया कौन सा कलमा पढ़े हुए थी? अगर ये मान ही लिया है कि दूध हलीमा ने पिलाया, तो वो दूध भी तो बगैर कलमे का था। दूध बगैर कलमे का हो सकता है, जन्नत बगैर कलमे की नहीं हो सकती। वली तो पहले दे दी, अबू तालिब पे क्या बात है? सबसे बड़ा मसला तो पैगंबर, अगर 40 में रिसालत कलमे का ऐलान हुआ, तो जो पहले है, पहले से कोई कलमा मौजूद नहीं है। वली है अबू तालिब, क्या कलमे की गुफ्तगु है, विलायत अबू तालिब की बात करो, विलायत अबू तालिब की बात करो। और अब क्या करूं कि इस मंजिल तक आ गया कि यतीम की किफालत की अल्लाह ने वली बनाया, यतीम की किफालत की वजह से जन्नत अबू तालिब ने हासिल की, तो तारीख से दलील भी दे दूं कि ईमान अबू तालिब कोई मौजू नहीं है, विलायत अबू तालिब मौजू है। पिछली दो तकरीरों में इशारा किया था, जब अली काबे में पैदा हुए तो अबू तालिब मक्के में मौजूद नहीं थे, तो कहां गए थे? भतीजे को लेके रास्ते में सबर में थे, एक एक दै के पास से गुजरे, दै पर राहिब मौजूद था, 130 साल उसकी उम्र थी, उसने मोहम्मद के चेहरे को देखा, दै से उतर कर धाम से आया, कहने लगा ये किसका बेटा है? अबू तालिब ने कहा मेरा। कहा नहीं, ये तुम्हारा बेटा नहीं है, ये तुम्हारा बेटा नहीं है। कहा मुस्कुराया अबू तालिब, कहा मेरा भतीजा है। कहा किस खानदान के हो, कहां के हो? कहा मैं मक्के का रहने वाला हूं। कहा बस ठहर जाओ, इससे आगे कुछ ना बयान करना, मैंने 80 साल खुदा की इबादत बगैर किसी सिले के की, और 80 साल की इबादत के बाद मैंने उसकी बारगाह में हाथ उठाए और मैंने कहा परवरदिगार, जो इस अहद में तेरा वली है, मुझे उसकी ज़ियारत करा दे। मेरी अब तक दुआ कबूल नहीं हुई थी, लेकिन आज तुम्हें देखा तो यकीन आ गया कि दुआ कबूल। यतीम की किफालत, इसलिए सूरह कहफ में आयतें रखी हुई हैं। मजीदार पकाना ले गुलामैन यतीमैन, अरे एक दीवार और एक खजाना खिजर महफूज कर ले तो अल्लाह कहे वली है, और जो यतीम महबूबे इलाही की सारी रिसाल
की हिफाजत कर ले, उसे खुदा वली ना कहेगा। वली है वो साहिब शरीयत, तो वली का बेटा वली हुआ। तकरीर अपनी आखिरी मंजिल से करीब हो रही, वो जाहिर था कि नबी को शरीयत दी थी, ये बातिन था कि खिज्र को विलायत दी थी। और ये याद रहे कि विलायत हमेशा बातिन को देखती है, शरीयत हमेशा जाहिर को देखती है। और मौजू क्या है, कोई ये ना समझे कि मैं अपने उनवान से दूर हो गया। अली या अली तुम मसले आला हो। मसले आला के मानी क्या है कि नबी शारे जाहिर का फैसला करेगा। ये गलत फहमी दूर कर दू, शारे खुदा नहीं है, खुदा शारे नहीं है, शारे रसूल है। और उसकी दलील हलालुल्ला हलालुल इला यौमिल कियामा, हरामुल्ला हरामुल्ला यौमिल कियामा। क्यों अब्दुल हुसैन साहब, हदीस इस तरह तो वो भी कहेंगे कि नहीं, हलाल मोहम्मद हलालुल इला यौमिल कियामा, हरामो मोहम्मद हरामुल इला यौमिल कियामा। जो मोहम्मद हलाल करते वो कयामत तक हलाल है, जो मोहम्मद हराम करते वो कयामत तक हराम है। तो शारे मोहम्मद है, अल्लाह नहीं है। तो कहना तो ये चाहिए था कि हलाल मैंने किया, हराम मैंने किया, लेकिन अल्लाह ने शारे होने से अपने आप को दूर कर लिया, शारे रसूल को बनाया। अपने मौजू पर वापस आ रहा हूं, तकरीर को इस मंजिल पर जो शारे मोहम्मद को बनाया, खुद क्या है, इन्नमा वलियुकुम अल्लाह, अल्लाह तुम्हारा वली है। अल्लाह शारे नहीं है, शारे मोहम्मद है। यह अलग बात है कि मोहम्मद को वली भी बनाया है, लेकिन अल्लाह शारे नहीं है, वली है। मोहम्मद शारे है, अली इसलिए मसले आला है कि एक ही वक्त में वली के भी नायब है, शारे के भी नायब है। मोहम्मद जैसे साहिब शरीयत के नायब, अल्लाह जैसे वली के नायब। अली को उनकी भी नियाबत मिली, अली को इनकी भी नियाबत मिली। शरीयत पर फैसला करे तो ये अली का हक है, विलायत पर फैसला करे तो ये अली का हक है। अली चाहे तो बातिन पर फैसला करे, अली चाहे तो जाहिर पर फैसला करे, लेकिन अली ने जाहिर पर फैसले किए, बातिन का फैसला अपने आखिरी वारिस के लिए छोड़ दिया। अली ने सिर्फ बातिन पे एक फैसला अली ने किया, तमाम शरीयत के फैसले अली ने जाहिर पे किए, बातिन पे सिर्फ एक फैसला किया, और वो जुल्फिकार के फैसले। जुल्फिकार के फैसले जाहिर पे नहीं किए, कलमा पढ़ते हुए देख के जुल्फिकार नहीं रोकी है, नस्ल का ईमान देख के रोकी है। ये बातिन का फैसला है, जाहिर का फैसला नहीं है। बाकी सारे बातिन के फैसले अब छोड़ दिए महदी के लिए, इसलिए कि उनका हक है, वो जब आएंगे तो कोई फैसला जाहिर पर नहीं होगा। ये अली का हक था, लेकिन मैदान आश्र में अली जो फैसला करेंगे वो जाहिर पर नहीं बातिन पर होगा। तकरीर खत्म हो गई। अली मसले आला जो मैदान आश्र में फैसला करेगा वो जाहिर पर नहीं बातिन पर होगा। असबक ने नबाता ने कहा, मौला जरा ये तो बताना कि ये कुरान ने क्या कहा, दाबतुल अर्ज कौन है जो मैदान आश्र में बाहर आएगा जमाने रजत में। मुस्कुरा के कह लगे, असबाब देख भी रहे हो और पूछ भी रहे हो, क्या क्या मतलब कहना होता दाबतुल अर्ज, मैं हूं दाबतुल अर्ज। क्या कुरान कहता है कि उसके पास अलामत होगी, क्या हाँ हाँ असबाब मेरे हाथ में एक असा होगा, उस असा को मैं हर अहले महशर की पेशानी पे मारता जाऊंगा, मोमिन की पेशानी पे हाजा मोमिन लिखेगा, मुनाफिक की पेशानी पे हाजा मुनाफिक लिखेगा। ये रिवायत आलम इस्लाम की है, मेरी रिवायत सुनो, अहले बैत की रिवायत ये है कि अली ने कहा, सबाक जब मैं असा को मारूंगा तो असा दो जुमले लिखेगा, एक दोस्त की पेशानी पे हाजा मिन शियती, हाजा मिन शियती व हाजा अदूबी, ये मेरा दुश्मन है, ये मेरे शियों में से है। अल्लाह ये फैसला काहे पे किया, लिखा जाहिर पे, फैसला बातिन पे किया। दिलों को देख कर ली, कयामत में बातिन पर फैसला करेंगे। इसलिए मसले आला, ये एक और रुख था मसले आला का। पांच
आज दिन में हमने कुछ पहलू पेश किए कि अली किस तरह मसले आ रहा है। इंशाल्लाह आने वाली तकरीरों में और भी कुछ पहलू बतौफीक इलाही बताई ने मोहम्मद वाले मोहम्मद। हाँ, कयामत तक बस यही दो बातें हैं, एक मोहब्बत अली है, एक अदावत अली, एक ईमान का हिस्सा है। कल यहीं से तकरीर का आगाज होगा इंशाल्लाह। एक ईमान का हिस्सा है मोहब्बत अली, ईमान का हिस्सा है, इसी के बारे में पूछा जाएगा। यही तो था। हाँ, जहां मोहब्बत अली न थी वहां औलाद अली बाजारों और दरबारों से सबके लाशें आए मगर उसकी लाश पामाल